alarm that has been raised last week in Parliament over an alleged swing in the demography of the state of Jharkhand. BJP MP Nishikant Dubey was also speaking in the Lok Sabha, presenting numbers and statistics of how the Adivasi community is slowly turning into minority in numbers in key areas of the state of Jharkhand. He alleged that there was a mix of Bangladeshi illegals and an influx from nearby Murshidabad in Bengal was probably the reason of a boom in the Muslim population, and that has even asked that these areas be carved into a union territory. Our teams also sought to ascertain the truth, reaching Ground Zero. Times Network Special Investigation Team spoke to a number of natives, many of them who have lived in the area for generations. Take a look at the findings of this report. फिर एक नई बात कही गई पार्लियामेंट में कि झारखंड में बांग्लादेशी घुस के आ गए। अभी बांग्लादेशी मुसलमान आया, लावघाटा में घर 10-15 घर था, अभी हजार घर हो गया। देखिए सामने का जो देख रहे हैं आप, जो झंडा लगा हुआ है, ये जमीन पहले ट्राइबल्स की थी। यही जमीन है ट्राइबल्स की? हाँ, यही सब है सब। ट्राइबल्स की जमीन? हाँ हाँ। उस पर कब्जा हो? अब सब मुस्लिम लोग घर बना के रह रहे हैं। बांग्लादेशी है, अभी भी जमीन ले रहा है आदिवासी का, महिला पुरुष को ही कर रहा है, फसला घर कर रहा है। In Adivasi dominated Jharkhand, the Muslim population is growing so fast in several border districts that in the last few years the demography here has totally changed. BJP's Godda MP Nishikant Dubey had made explosive revelations about the state's demography, following which many questions have been raised. The question is, the same Adivasis for whose benefit the state of Jharkhand was carved out are now on the verge of becoming a minority in several districts. The statistics reveal that in Jharkhand's Santhal Pargana divisions, Pakur, Sahibganj, Jamtara, Godda and Dumka districts, illegal infiltrators have set up bases. Santhal Pargana districts border Bangladesh and the Muslim population is rising at a very fast rate. Infiltration from Bangladesh is being cited as a major factor for this. Pakur has witnessed the highest rise in Muslim population. In 2001, Pakur's population was 7 lakh, of which 2.32 lakh were Muslim. In 2011, Pakur's population rose to 9 lakh, while the Muslim population rose to 3.22 lakh. मैं जिस लोकसभा से आया उसकी एक विधानसभा मधुपुर में लगभग 267 बूथों पर 117% मुसलमानों की आबादी बढ़ गई, और पूरे आप समझिए कि टोटल जो है झारखंड में कम से कम 25 विधानसभा ऐसी है जहां 110% आबादी बढ़ी है। ये एक बड़ा चिंता का विषय है। दूसरा सर, हमारे यहां अभी पाकुड़ जिले में तारानगर इलामी और डांगापाड़ा में दंगा हो गया। दंगा क्यों हो गया कि बंगाल से ममता बनर्जी की जो पुलिस है और वहां के लोग मालदा और मुर्शिदाबाद से आकर हमारे लोगों को भगा रहे हैं और हिंदुओं का गांव खाली हो रहा है। बीजेपी एमपी निशिकांत दुबे स्टेटमेंट इन द हाउस कॉज्ड एन अप्रोर। द ऑपोजिशन डीम्स दिस डिवाइसिव एंड कम्युनल पॉलिटिक्स, but there's no doubt that if this is the case on the ground, it is a concern for every Indian. To understand the real situation at Ground Zero, Times Now Navbharat's Abhishek Raj reached Pakur, where the population of Muslims has risen markedly. Jharkhand's Pakur is located right next to Murshidabad and is also close to Bangladesh. झारखंड के पाकुड़ जिले में हम मौजूद हैं। गाय बथान दुकान टोला ये पूरा इलाका है, और इस इलाके को देखकर आप समझ पाएंगे कि किस तरीके से लोग अपने गुजर बसर जो है वो यहां पर करते हैं। जो मकान है वो भी आप देखिए, आपको नजर आएंगे किस तरीके से मिट्टी के बने हुए हैं, और ऊपर आपको सिर्फ और सिर्फ खपड़ा दिखाई देगा। इस तरीके से लोग रहने को मजबूर हैं। पीने के लिए देखिए एसी पानी का इस्तेमाल
इस्तेमाल किया जाता है जो पाइप से निकल रहा है नीचे, और इसी पानी का इस्तेमाल लोग यहाँ पर पीने के लिए करेंगे। लेकिन आप सोचिए कि इस तरीके से घर में जब लोग रहते हैं तो उनकी समस्याएं भी अलग अलग होती हैं, अलग अलग तरीकों की होती हैं। और संथल जो लोग होते हैं, संथल लोगों की जो बातचीत होती है, संथल लोग जो काम करते हैं वो बेसिकली कृषि पे करते हैं, खेती पे करते हैं। आप देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको ये घर नजर आएगा, ये भी संथल प्रांत का एक घर है, संथल समुदाय के लोगों का एक घर है। और आप देखिए किस गरीबी के साथ जो लोग हैं वो रहने को मजबूर हैं, विवश हैं। और आज से कुछ दिनों पहले यहाँ पे एक वारदात हुई थी जहां पर कुछ आदिवासी लोगों को 150 लोगों ने जो है वो पीटा था, मारा था, और उसके बाद उनको घायल कर दिया था। और ये सारे लोग बताए जा रहे हैं कि दूसरे समुदाय के थे, और इकट्ठा भीड़ हुई थी और उसके बाद इन आदिवासियों को यहाँ पर पीट दिया गया था। और उसके बाद देखिए क्या स्थिति हो गई थी। यहाँ एक माताजी भी है, देखिए इस तरीके से मारकर घायल कर दिया गया, सर में चोट है इनकी बताया जा रहा है। और देखिए अभी ये यहाँ पे आपको नजर आएंगी किस तरीके से आपको लेटी हुई है, इनके सर में चोट भी लगा है और काफी ज्यादा ये बीमार आपको नजर आएंगी। सर आप कौन लगते हैं इनके? उसका बेटा है। अच्छा, वो आपकी माँ है जी? क्या हुआ था उस दिन? उस दिन पूरा हम घर बना रहे थे सर, कहाँ से मुसलमान सब आया, पूरा मारपीट किया, मेरा माता का, मेरा माँ का सिर फोड़ दिया है, मेरा चाचा का हड्डी तोड़ दिया है, पूरा बिहार में से एकदम हमको मारपीट किया एकदम। और मेरा छोटा भाई का बहू, उसका भी कपड़ा वपड़ा सब ये कर दिया, फड़ तोड़ फोड़ कर दिया एकदम पूरा। जमीन किसकी थी जिसपे घर? आइए सर, आपकी जमीन थी? जी, मेरा जमीन में अपना जमीन में अपना घर बना रहते हैं। वो कहाँ कहाँ से आया, हम लोग घेर के पूरा मारपीट किया, 150 आदमी आया और पूरा हल्ला लगाया गया हमला। क्या दिक्कत आ रही थी उन लोगों को? वो बोल रहा है मेरा अपना मेरा जमीन है, ऐसा बोल रहा है। और उसको यही बोल रहा था कि अपना जमीन है तो अब अगर लिया है तो कागज दिखाओ। बोल रहा है कागज से कोई मतलब नहीं, हम लड़ने सकेगा तो अब ठीक है तुम्हारा, नहीं तो मेरा जमीन है, ऐसा बोल रहा है। सर लड़ने तो हम लोग नहीं सकेंगे, 5 आदमी सिर्फ, और वो तो 100-150 आदमी है, लड़ने तो नहीं सकेंगे, इसलिए वो लोग पूरा हम लोग घेर के पूरा मारपीट किया है, हम लोग मेरा ऊपर हमला किया एकदम। कोर्ट में भी गए थे आपकी जमीन के लिए? जी। तो जमीन आपको मिल गई थी? जी हाँ सर, कोर्ट से भी डिग्री ली है। उसके बाद भी वो आपकी जमीन नहीं दे रहा था? नहीं। क्या नाम है उसका? टीपू मिया, बीरू मिया। क्या करते हैं ये? वो उप मुखिया में काम करते हैं। दिस पर्सन क्लेम्स हिज इंटायर फैमिली वॉज अटैक्ड एंड इट्स लैंड कैप्चर्ड। ही सेज फॉर द लास्ट फ्यू इयर्स द मुस्लिम पॉपुलेशन हैज बीन राइजिंग एंड द लोकल्स आर बीइंग चेज्ड आउट। Also in Pakurd, in another village called Gopinath Gaon, the Hindu residents are living in fear. Such is their terror that nobody is stepping outside even to work, and few are willing to work openly. क्या नाम है चाचा आपका? खुदराम मंडल। कितने साल हो गए इस गांव में आपको? हमारा तो 80 साल हो गया, यहाँ मेरा जन्म है, हुआ है। 80 साल से आप इस गांव? हाँ, हमारा पिताजी 80-90 साल उसका उम्र हो गया, चला गया वो, तो ऐसा पहले तो नहीं था, अभी हम लोग का बहुत दिक्कत में डाल दिया। बंगाल से आकर के आदमी मुसलमान लोग, हम लोग घर में रह नहीं पाते हैं, बाहर भी कहीं नहीं जा सकते हैं, हम लोग ऐसा मुसीबत में हम लोग गिर गए हैं। तो हम खाएंगे क्या, और कमाई नहीं होने से तो खाना नहीं मिलेगा हम लोग का, तो हम लोग का भूखे मरना है ना, ऐसा है उन लोग का हाथों मरना है। डर लग रहा है? हम लोग को डर लगता है, रात में घर में सोते हैं तो सोचते हैं किधर से आकर हमको बम मार देगा तो हम मर जाएंगे, हमारा बाल बच्चा सब मर जाएगा, तो ऐसा स्थिति में हम रहते हैं। A shocking testimony and explosive allegations. Is this the state of Jharkhand's border areas? And if it is, who has allowed it? Bureau report, Times Now. Well, the people, they are living in fear as far as on the locals there are concerned, because we've been speaking to them over a range of issues, right from the incidents of lad grabbing to the threat of intimidation and violence and atrocities being committed. But there's more to that. We've also visited when it comes to the areas that are safe, said to be close to the chief minister's own constituencies. And the villagers there not only claim that tribals are in minority and they are fast reducing, but also that the benefits meant for the tribals end up going to the other communities. Behind this, they allege that there has been a pattern of marriage where tribals and Muslims are married.
संथल प्रांत में हम मौजूद हैं। हरवाडी ये गांव है। हरवाडी के अंदर भी अगर आप सोचेंगे कि आखिर ट्राइबल्स की संख्या कम क्यों हो रही है, तो इसके कई सारे कारण हैं। यहां के पंचायत की भी बताया जा रहा है कि जो मुखिया हैं वो तो ट्राइबल हैं, लेकिन जो उनके हस्बैंड हैं वो मुस्लिम हैं। तो आखिर जो पूरा लाभ है वो उनके हस्बैंड उठाते हैं, ऐसा यहां के लोगों का कहना है। इस गांव में भी अगर पॉपुलेशन की हम बात करें तो लगभग 700 जो हैं वो मुस्लिम परिवार के लोग रहते हैं और 400 सिर्फ ट्राइबल बचे हैं। लोग तो बाहर से आके यहाँ बस रहे हैं और कुछ यहीं पैदा हो रहे हैं, जैसे एक परिवार में 8-10 को पैदा कर रहे हैं। और आदिवासी में ऐसा नहीं है, 2 या 3 लड़के ही पैदा हो रहे हैं या लड़की लड़का पैदा हो रहे हैं। पहले यहाँ के जो मेन रायत हैं हमारे गांव के, उनको लाभ पहले बाद में मिलता है, पहले जो बाहर से आए हुए हैं वो लोग को पहले लाभ मिलता है। यहाँ के जो हमारे जो यहाँ बरहेट पंचायत के जो मुखिया है वो भी संथाल लड़की से ही शादी की है, और जो संथाल को जो लाभ मिलना चाहिए वो नहीं लाभ नहीं मिलता है, जो मुसलमान को ही मिलता है। और ज्यादातर मतलब ये 2 जिला में ही ज्यादातर मतलब बाहर से जो लोग जो मुसलमान लोग आते हैं, संथाल लड़की सबको प्यार में फंसाते हैं, प्यार के जाल में फंसाते हैं और संथाल लड़कियों से शादी करते हैं। और संथाल की जो अस्तित्व है, संथाल का जो जो लाभ मिल रहा है वो लोग अपने ले रहे हैं। संथाल लड़कियों को वोट मतलब MP MLA या कोई मुखिया चुनाव में खड़े करते हैं, फिर उसका लाभ जो मुसलमान को ही मिलता है, मतलब संथाल को नहीं मिलता है। Well, even when it comes to the BJP leader, that Nishikant Dubey, who is up the ante over as far as he seems to be talking about and believes in the impacted tribal areas in at least 3 states, that is Jharkhand and Bihar and in West Bengal, should be carved into a union territory. He's also sought the implementation of the NRC, or else he says that there would be a very soon exodus of the Hindus from these areas. यदि मेरी एक बात गलत है तो मैं इस्तीफा देने को तैयार हूँ। सारे बंगाल से, मुर्शिदाबाद और मालदा से सारे लोगों ने आकर हिंदुओं के ऊपर जुल्म किया और ये ऑन रिकॉर्ड है, और झारखंड की पुलिस कोई काम नहीं कर पा रही है। मेरा आपके माध्यम से स्पीकर महोदय आग्रह है कि पूरा मालदा, मुर्शिदाबाद, अररिया, किशनगंज, कटिहार और हमारे आसामगंज और ये झारखंड हाईकोर्ट का अभी 22 जुलाई का ऑर्डर है जो ये कह रहा है कि मुसलमानों की आबादी दिन प्रतिदिन बढ़ रही है और वहाँ भारत सरकार को हस्तक्षेप करना चाहिए। यह जितना किशनगंज, अररिया, कटिहार, मालदा, मुर्शिदाबाद और पूरा संसार बना है, इसको यूनियन टेरिटरी बनाइए, नहीं तो हिंदू खाली हो जाएंगे। अभिषेक हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं। अभिषेक, क्योंकि खुद ग्राउंड पर रिपोर्ट करते हैं, वो उन सारे इलाकों में गए जहां पर अगर ट्राइबल्स या आदिवासियों की जो संख्या है या पॉपुलेशन है वो कम होती हुई आखिरकार नजर आ रही है, तो इसके पीछे वजह क्या है जो प्रमुख बताई जा सकती है? क्योंकि अभिषेक ये भी ध्यान रखना आखिरकार जरूरी होगा कि झारखंड में राज्य सरकार में जो अगर चुनाव है वो जल्द होने वाले। देखिए, बिल्कुल, झारखंड के अंदर इस बार चुनाव जो है विधानसभा के वो लगभग 6 महीने बाद शुरू हो जाएंगे, लेकिन जो सबसे बड़ी समस्या है झारखंड के संथल प्रांत की, जिसके अंदर 6-7 डिस्ट्रिक्ट आते हैं, जिसमें दुमका, देवघर, साहेबगंज, पाकुड़, इसके अलावा जो आसपास के एरियाज हैं वहां अगर आप जाएंगे, वहां की हकीकत को टटोलेंगे तो वहां पे स्थिति ट्राइबल्स की बहुत दयनीय है। आप समझिए कि वहां पे ट्राइबल्स जो एक वक्त पे बहुसंख्या में होते थे, मेजोरिटी में होते थे, आज वहां पर माइनॉरिटी है। एंड द क्वेश्चन इज कि व्हाई इज इट सो, ये आखिर ऐसा क्यों है? तो इसके पीछे जब आप जाके इन्वेस्टिगेशन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि पश्चिम बंगाल से सटे हुए जो जिले हैं, जो कि पाकुड़ है और साहेबगंज है, राजमहल का पूरा इलाका लगता है, वहां से जो बांग्लादेशी इन्फिल्ट्रेशन है, जो बांग्लादेशी घुसपैठिए हैं, वो बहुत अधिक संख्या में इस पूरे इलाके में कब्जा कर रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए, जब हम वहां रिपोर्ट करने के लिए पहुंचे थे, लोग बता रहे थे कि आज से 5 साल पहले यहां पर पॉपुलेशन डेंसिटी का इक्वेशन जो है वो 800:300 था, यानी कि अगर हम 1100 में बात करें तो 800 जो है वो वहां पे ट्राइबल्स थे और 300 में दूसरे लोग थे। आज वहां पे जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो घट के 700-400 हो गया है, यानी कि 700 कोई और 400 में ये सारे ट्राइबल्स और हिंदूज हैं। तो आप समझिए वहां का इक्वेशन कितना जल्दी चेंज हो रहा है। वहां की जो रिपोर्ट है जिसमें हमने दिखाया है कैसे नई बिल्डिंग्स बन रही है, नए मॉस्क बन रहे हैं, नए मदरसेज बन रहे हैं, लेकिन जो वहां के ओरिजिनल ट्राइबल्स हैं उनकी
जमीन को लिया जा रहा है। आप समझिए कि वहां पे संथल प्रांत के अंदर जो कानून है उसके अंतर्गत आप जमीन की खरीद फरोख्त नहीं कर सकते, यानी कि बाहर से अगर कोई जाए और बिना ट्राइबल का आप उस जमीन को खरीद फरोख्त नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए भी उन लोगों ने बहुत अच्छा सिस्टम निकाला दान पात्र का, यानी कि आप गिफ्ट के जरिए अपनी जो लैंड है वो किसी से ले सकते हैं और वहां पर बना सकते हैं, और यही गिफ्ट डीड करके इन लोगों ने पूरे इलाके पर कब्जा किया है। तो आप जब जाएंगे वहां पे तो लोगों को पता चलेगा कि जो इस बात को कह रहे हैं कि गलत है, सच में वहां पे लोगों की स्थिति खराब है। किस तरीके से फेरबदल किया जा रहा है, और जहां तक अगर जितने बेनिफिट्स का जिस तरह से फायदा उठाया जा रहा है वो एक चेंजिंग डेमोग्राफी का जो एक कंसर्न है वो उठाते हुए अभी फिलहाल नजर आ रहे हैं। धन्यवाद आपका अभिषेक हमारे साथ जुड़ने के लिए। Pratul Shah Deo from the Jharkhand BJP is with us right now. Sir, when it comes to the reactions that have been coming in and the concerns that have also been raised in Parliament, is it because when it comes to the state elections that are upcoming, or this is true when it comes to the changing demographics in the state of Jharkhand, is actually when it comes to the data that is being provided? It's not, it's had nothing to do with the elections. We have been very vocal on the issue of the Bangladeshi infiltrations right from the word go. And if you look at the demography change, the last census which was done, it was in 2011. If you compare it with the 1951 census, in the Santhal region of Jharkhand, which is a predominantly tribal region, there has been a 16% drop in the tribal population and an astronomical 13% rise in the population of Muslims. Now, this can only happen due to the infiltration. And in this 60 years, till 2011, when the last census was done, Congress was in power for the 85% of the time at the center, and the BSF and all the security of the borders were under its scanner. Now, if you look at what has actually happened between 2014 and 19, when our government was in picture, let me tell you, there was only a 20-25% increase in the voter at the booth level, if concerning any caste or any religion. But between 2019 and 2024, if you look at the bigger picture, there has been a whooping increase of almost 120% voters that is Muslim in certain booths. So this has only happened because the government has been treating them like jamais, son-in-law. And you'll be surprised to know that there is actually a jamai tola in Sahibganj where the illegal migrants, you know, illegal Muslim migrants have settled, and they have trapped the local Adivasi girls into their into their so love. What are we looking at, Mr. Sahab? When it comes to a white paper, is something that would be readied on part of the BJP government if it wins the upcoming elections? What are we looking at when it comes to the changing demography, the concerns that have been raised by the BJP leaders? See, if you look at the 1946 Foreigners Act, the entire power of identifying the intruders and expelling them lies squarely with the state government. So when we come into the power, we have already talked about a mini NRC in the Santhal region, and we'll throw out these Bangladeshi intruders who have like encroached upon the tribal lines. See, they work very systematically. And let me tell you the report you have shown, because first they trap the tribal girls, get them married to them, then they get the land, you know, registered in names of those tribal girls, and they don't stop only there. They also let their wives win the local body elections. And these Bangladeshi intruders are capturing power. So it's not only love jihad, it's not only land jihad, it is political jihad as well, because these Bangladeshi intruders have become a nuisance. And the irony is the state government is in the total denial mode. The High Court had asked the deputy commissioners to file an affidavit about the state of infiltrators in the six bordering districts. What shockingly they did? They said there is not even a single Bangladeshi infiltrator in these six districts. Why do they say like this? Because they have become their vote bank. They have been provided with PAN card, I card, and they have also been provided with voter ID. So they identify themselves as citizens of the country, and in a way that you are suggesting that when it comes to all of the immunities, the basic rights and the identification that an Indian citizen has been taken up by these infiltrators who are systematically making their way in and being a part of when it comes to the entire system in the Santhal region as well. True. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Deo, for joining.